विमेंस बिग बैश लीग में आज जो तीसरा मैच खेला जाना है उसका पिच रिपोर्ट दोनों टीमों की पॉसिबल प्लेइंग 11 इनफॉर्म बल्लेबाज इनफॉर्म गेंदबाज ड्रीम 11 टीम के लिए और मैच प्रेडिक्शन सारा कुछ आपको देखने को मिलेगा इस वीडियो में। लेकिन सबसे पहले आपको ये कहना चाहते हैं, नीचे सब्सक्राइब का बटन आपको दिख रहा है, उसके ऊपर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करो और नोटिफिकेशन वाली बेल आइकन के ऊपर क्लिक करो। आगे बढ़ने से पहले आपको एक और रिक्वेस्ट करते हैं, वीडियो को लाइक जरूर करो और वीडियो को शेयर करो। व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम सब जगह पर वीडियो को शेयर कर दो। तो ये मैच खेला जाएगा पर्थ स्कॉचर विमेंस और होबर्ट हरिकेन्स विमेंस के बीच और ये मैच इंडियन समय अनुसार 11:30 पे शुरू होगा। ये मैच खेला जाएगा लिलिक हिल पार्क पर्थ क्रिकेट स्टेडियम में और इस ग्राउंड में इससे पहले विमेंस बिग बैश लीग 2019 के 2 मुकाबले खेले जा चुके हैं, जिसमें दोनों मुकाबलों में पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम जीती है। और अगर बात करें पेस बनाम स्पिन आंकड़ों की तो यहाँ पर तेज गेंदबाजों ने 12 विकेट चटकाए हैं। स्ट्राइक रेट 23.66 और इकोनॉमी रेट 7.20। वहीं स्पिनर गेंदबाजों ने यहाँ पर 6 विकेट चटकाए हैं। स्ट्राइक रेट 32.20 और इकोनॉमी रेट 7.40। मतलब साफ है कि यहाँ पर तेज गेंदबाजों को ज़्यादा हेल्प मिलती है। स्ट्राइक रेट और इकोनॉमी रेट बहुत बेहतर है तेज गेंदबाजों का इस ग्राउंड पे स्पिनर गेंदबाजों के बजाय। और अगर बात करें एवरेज स्कोर की तो इस ग्राउंड पे विमेंस बिग बैश लीग 2019 में एवरेज स्कोर रहा है 142 रन। सबसे बड़ा स्कोर बना है 165 रन। सबसे कम स्कोर बना है 100 रन। सबसे बड़ा चेस हुआ है 164 रन और सबसे कम स्कोर जो डिफेंड हुआ है वो है 152 रन। और अगर बात करें टीम्स की तो यहाँ पर पर्थ स्कॉचर विमेंस नंबर 3 पे है पॉइंट्स टेबल में और उन्होंने 12 मुकाबले खेले हैं, 8 जीते हैं 4 हारे हैं। वहीं दूसरी ओर होबर्ट हरिकेन्स विमेंस पॉइंट्स टेबल में नंबर 7 पे है। उन्होंने 12 मुकाबले खेले हैं, 3 जीते हैं, 8 हारे हैं और 1 मुकाबला बेनतीजा रहा है। और अगर बात करें इनफॉर्म बल्लेबाजों की, इनफॉर्म बैट्सवुमन की, तो आपकी स्क्रीन पे है नेट इन्होंने 321 रन बनाए हैं, एमी इन्होंने 391 रन बनाए हैं। और अब आपको दिखाते हैं इनफॉर्म गेंदबाज। तो बलिंडा इन्होंने 19 विकेट चटकाए हैं, मैसी गिब्सन इन्होंने 12 विकेट चटकाए हैं। तो ये थे इनफॉर्म बल्लेबाज और इनफॉर्म गेंदबाज जिनको आप अपनी ड्रीम 11 टीम में चूज कर सकते हैं। और अब आपको दिखाते हैं पॉसिबल प्लेइंग 11 दोनों टीमों की। सबसे पहले पर्थ स्कॉचर विमेंस की पॉसिबल प्लेइंग 11 आपको दिखा देते हैं। तो आप देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पे है, इसमें एमी जोन्स विकेट कीपर है, मैगलेनिग कप्तान है, बाकी सारे प्लेयर आप देख सकते हैं। और अब आपको दिखाते हैं होबर्ट हरिकेन्स विमेंस की पॉसिबल प्लेइंग 11। तो आप देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पे है और इसमें कप्तान है कॉर्नी हॉल और बाकी सारे प्लेयर आप देख सकते हैं। और अब बारी है मैच प्रेडिक्शन की। तो मुझे लगता है ये मैच पर्थ स्कॉचर विमेंस जीतेगी। तो ये था इस वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा इसको लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।